Good morning, students. Now today we are going to start parts of a sentence. A sentence I have already explained you. Sentence we can divide into two parts, that is subject and predicate. Subject, a part of a sentence which tells about sentence is called a subject, and a part which tells about subject is called a predicate. तो जो पार्ट सेंटेंस के बारे में बताता है उसे हम सब्जेक्ट कहते हैं, और जो पार्ट सब्जेक्ट के बारे में बताता है उसे हम प्रेडिकेट कहते हैं. सो विल अंडरस्टैंड सब्जेक्ट एंड प्रेडिकेट विथ दीज थ्री एग्जाम्पल्स वन बाय वन. सो फर्स्ट इज द एक्टर्स परफॉर्म्ड वेल. एक्टर्स ने अच्छा परफॉर्म किया. हियर विच इज सब्जेक्ट? एक्टर्स. सो हियर द एक्टर्स इज सब्जेक्ट. Performed well is a predicate, because here we have talked about the actors, so that is why it is a main part of a sentence and it is a subject. Now next is Radhika wrote a letter. Now which is subject here? Radhika. And from wrote a letter is predicate. Now third, Manish is playing in the garden. Here Manish is subject, and from is, rest all is predicate. Here verb is an essential part of a sentence, and you can also remember that from verb predicate starts. Understood? Now after this, now we are going to see the exceptions. Sometimes what happened, the predicate comes first and subject goes after predicate. So these also we will understood with few examples. Understood? And so as I told you that there are exceptions also when predicate comes first and the subject goes after predicate. So now here, like for example, at one corner of the room sat the princess. Now here at corner of the room sat, till sat is, it is predicate, and from the princess it is subject. Here order has been changed, because the emphasis is on at one corner of the room sit. We need to stress this, that is why it came first and the subject comes after predicate. यहाँ पर predicate पहले आया है और subject बाद में आया है, क्योंकि यहाँ पर हम इस पे जोर दे रहे हैं कि जो princess है वो कहाँ पर है, यानी कि room के corner पर बैठी है. तो इस बात पे जोर देने के लिए प्रेडिकेट पहले आया और सब्जेक्ट बाद में आया. इन दिस वे ओनली इन द सेकेंड एग्जाम्पल ऑल्सो यू कैन सी इन दैट जंगल लिव्ड अ लायन. सो हियर ऑल्सो इन दैट जंगल लिव्ड इज प्रेडिकेट, अ लायन इज सब्जेक्ट. यहाँ पे भी आप देख रहे हो सेम वैसा ही हुआ है, क्योंकि यहाँ पर इस चीज को स्ट्रेस दिया गया है कि जो लायन है वो उस जंगल में रहता है, इसलिए प्रेडिकेट पहले आया और सब्जेक्ट बाद में आया. सो व्हेन यू नीड टू स्ट्रेस और एम्फेसिस और एनीथिंग, देन प्रेडिकेट विल कम फर्स्ट एंड द सब्जेक्ट विल कम आफ्टर प्रेडिकेट. सो हियर द ऑर्डर चेंजेस. Now second one, in imperative sentences the subject is not mentioned but implied. Now the question is, what are imperative sentences? Imperative sentences are those sentences which gives command, request, advice, suggestion or order. So in imperative sentences we do not write subject, only it is implied. So here first example is go there. It means it has been ordered someone to go there. So here you is implied here, and what is the subject here? You. Understood? In the same way, in the second, have two capsules daily. So it is a prescription, we can say. Then here also the subject is you. We never write subject in the imperative sentences, it is implied. तो इम्पेरेटिव सेंटेंसेस में हम कभी सब्जेक्ट नहीं लिखते हैं, उसको माना जाता है. जैसे फर्स्ट सेंटेंस में गो देयर, वहां जाओ, तो उससे पहले क्या आएगा? यू, क्योंकि हम किसी और को ही बोल रहे हैं.
इन द सेम वे सेकेंड सेंटेंस में हैव टू कैप्सूल्स डेली, डेली दो कैप्सूल्स लो, इसमें भी किसी और को बताया जा रहा है तो यहाँ पर भी आएगा यू. तो ये बातें आप लोगों को याद रखनी है. नाउ नेक्स्ट, नाउ लेट अस सी द ऑर्डर इन इंटरोगेटिव सेंटेंसेस. इंटरोगेटिव सेंटेंसेस आर दोज सेंटेंसेस विच आस्क क्वेश्चंस. इंटरोगेटिव सेंटेंसेस वो सेंटेंसेस होते हैं जो क्वेश्चंस पूछते हैं. क्वेश्चन वाले सेंटेंसेस को हम इंटरोगेटिव सेंटेंसेस कहते हैं. अब इसमें हम सब्जेक्ट और प्रेडिकेट का ऑर्डर देखेंगे कि किस तरीके से होता है. फर्स्ट एग्जाम्पल, वॉट आर यू डूइंग. हियर वॉट आर इज प्रेडिकेट. वॉट आर प्रेडिकेट है, यू इज सब्जेक्ट एंड डूइंग इज प्रेडिकेट. नाउ नेक्स्ट, Have you been to the market? Here also have is predicate, you is subject and been to the market is predicate. तो इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस में सब्जेक्ट और प्रेडिकेट का सीक्वेंस ऐसे होता है. नाउ कम टू एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस. एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस आर दो सेंटेंसेस विच एक्सप्रेस स्ट्रॉन्ग फीलिंग. सो नाउ वी कैन सी विद द एग्जाम्पल्स हाउ ब्यूटिफुल शी इज. इसमें सबसे पहले हाउ ब्यूटिफुल होगा प्रेडिकेट, शी सब्जेक्ट, इज प्रेडिकेट. व्हाट अ गुड बॉय जॉन इज. हियर आल्सो व्हाट अ गुड बॉय, टिल बॉय इट इज प्रेडिकेट, जॉन इज सब्जेक्ट एंड इज प्रेडिकेट. तो सब्जेक्ट और प्रेडिकेट का ये ऑर्डर रहता है एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस में. एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस क्या होते हैं? एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस वो सेंटेंसेस होते हैं जो किसी स्ट्रॉन्ग फीलिंग को बताते हैं. जैसे कोई चीज देखकर हम अचानक आश्चर्यचकित हो जाते हैं या किसी चीज की हम तारीफ करते हैं. अब आप लोगों को एक चीज और देखना है कि जब इंट्रोगेटिव और एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस, इफ बोथ दी सेंटेंस विल चेंज इनटू स्टेटमेंट देन इट विल बी इजी टू फाइंड आउट सब्जेक्ट एंड प्रेडिकेट. इंट्रोगेटिव और एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस को जब हम स्टेटमेंट, सिंपल स्टेटमेंट में चेंज कर देंगे तो हम इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं कि कौन सा सब्जेक्ट है और कौन सा प्रेडिकेट है. तो फर्स्ट वाला जैसे हम देखते हैं व्हाट आर यू डूइंग, अब इसको हम स्टेटमेंट में चेंज करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, यू आर डूइंग व्हाट. अंडरस्टूड? तो इससे हमें इजीली हम फाइंड आउट कर सकते हैं. सो इफ वी चेंज इंटरोगेटिव दिस फर्स्ट एग्जाम्पल इन टू अ स्टेटमेंट इट विल बी यू आर डूइंग वॉट. नाउ इट इज ईजी टू फाइंड आउट विच इज सब्जेक्ट एंड विच इज प्रेडिकेट. सो नाउ हियर विच इज सब्जेक्ट, यू, एंड हियर फ्रॉम आर डूइंग इज प्रेडिकेट. अंडरस्टूड? टिल वॉट. नाउ नेक्स्ट इज हैव यू बीन टू द मार्केट. सो इन अ स्टेटमेंट वी कैन चेंज एंड राइट यू हैव बीन टू द मार्केट. सो नाउ हियर विच इज सब्जेक्ट, यहां पे सब्जेक्ट कौन सा हुआ, यू, और बाकी सारा हो जाएगा प्रेडिकेट. अंडरस्टूड? अब देखते हैं एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस का. हाउ ब्यूटिफुल शी इज, इन अ सिंपल स्टेटमेंट वी कैन राइट शी इज ब्यूटिफुल. तो स्टेटमेंट क्या होगा, शी इज ब्यूटिफुल. तो यहां पे सब्जेक्ट कौन सा होगा, नाउ विच इज सब्जेक्ट, हियर शी, एंड शी इज ऑल्सो अ प्रोनाउन. तो ये हो गया सब्जेक्ट, इज से लेकर ब्यूटिफुल तक इट इज प्रेडिकेट. नाउ सेकेंड सेंटेंस, वॉट अ गुड बॉय जॉन इज, इन अ सिंपल स्टेटमेंट वी कैन राइट जॉन इज अ गुड बॉय. जॉन इज, यहां पे सब्जेक्ट कौन सा होगा, जॉन, और बाकी सारा प्रेडिकेट. So it is, this is an easy way to find out in interrogative and exclamatory sentences that which is subject and which is predicate. If you are unable to find out, you just change it into a simple statement and then you can easily find out. आप आराम से statement में change करके आपको अच्छे से पता चल जाएगा कि कौन सा subject है और कौन सा predicate है. Okay, got it?